कि एप्लीकेशन कैसे लिखा जाता है, क्या उसका फॉर्मेट होता है, एक बताएंगे, आप उसको ध्यान से समझिएगा और उसी तरह का आप 10-12 एप्लीकेशन लिख लीजिएगा। आज हम सब बताएंगे, सिर्फ आप लोग 10 मिनट का समय दीजिएगा। 10 मिनट में आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं। 10 मिनट बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो देखिए अब हम शुरू करते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले ऊपर लिखते हैं 2, फिर नीचे द प्रिंसिपल। स्कूल का नाम अपने अपने स्कूल का नाम दे सकते हैं, LMT हाई स्कूल गुठनी। इसके बाद हम लोग सबसे पहले सब्जेक्ट देते हैं कि हम किस सब्जेक्ट पर लिखना चाहते हैं एप्लीकेशन, ताकि एप्लीकेशन देखते ही मालूम चल जाए कि हम क्यों एप्लीकेशन लिख रहे हैं। बहुत लोग ये नहीं लिखते हैं, जो गलत है। रिगार्डिंग टू एप्लीकेशन हम लोग लिखेंगे, अधिकतर हम लोग को घर पर कोई ना कोई कार्य पड़ जाता है, ठीक है। रिगार्डिंग टू एन अर्जेंट वर्क, एक आवश्यक कार्य पढ़ने के संबंध में। थ्रो जो हम लोग एप्लीकेशन लिखेंगे वो किसके द्वारा देंगे। सबसे पहले एप्लीकेशन तो हम लोग क्लास टीचर को देते हैं। उसके बाद सर, मोस्ट respectfully I beg to say that I am a regular student of class 5th। आप लोग जिस क्लास में उस क्लास का नाम यहाँ पर दे सकते हैं, 5th है या 10th है, 9th है, 11th 12th किसी भी क्लास में दे सकते हैं। और ये अधिकतर एग्जाम में भी पूछता है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। ऑफ योर स्कूल, I had an urgent work at my home, so I could not attend your class। अब एक दिन के लिए है तो आप लिख सकते हैं ऑन 11/8/2022। नीचे से फिर लिखेंगे, ये हमारा पूरा कारण हो गया क्यों नहीं आए थे। अब रिक्वेस्ट करेंगे, therefore I request you kindly to grant me
लिव फॉर 1 day। Therefore, I request you kindly to grant me leave for 1 day। नीचे लिख देंगे थैंक यू। यहाँ पर हम लिखेंगे योर ओबीडिएंट स्टूडेंट, अपना अपना यहाँ नाम देख सकते हैं। और जिस दिन ये एप्लीकेशन दे रहे हैं उस दिन अपना डेट भी दे सकते हैं कि किस डेट को आप ये एप्लीकेशन दे रहे हैं। तो मान लीजिए कि 11 को हम छुट्टी लिए, 12 को जाएंगे, 12 तारीख को एप्लीकेशन देंगे, तो 12/8/2022। लेकिन अगर एप्लीकेशन पहले देना चाहते हैं तो पहले भी दे सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा कहीं चेंजिंग करना पड़ेगा, थोड़ा कहीं चेंजिंग करना पड़ेगा, वो भी मैं बता दूंगा आपको। सब इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि बाकी जो भी एप्लीकेशन लिखेंगे सबका फॉर्मेट यही होगा। थोड़ा सा इसमें चेंज करना है, जो अभी हम आपको बताएंगे कि कहाँ पर कैसे क्या चेंज करेंगे। मान लीजिए हमको एप्लीकेशन इसको पहले देना है। ये तो हो गया कि हम छुट्टी लेने के बाद देंगे, लेकिन एप्लीकेशन अगर पहले देना चाहते हैं स्कूल में तो कैसे देंगे, वहाँ हम लोग कहाँ पर चेंजिंग करते हैं। तो बाकी सब ऊपर से फॉर्मेट ये सब सेम रहता है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं करना पड़ता है। चेंजिंग करना पड़ता है आपको बस यहाँ जहाँ पर हैड लिखा हुआ है, यहाँ पर लिख देंगे हम हैव। देख रहे हैं। बाकी और कहीं चेंजिंग यहाँ पर हो गया कुड, ये पास्ट हो गया, लेकिन अब यहाँ पर लिख देंगे हम कैन। देख रहे हैं। बाकी सब फॉर्मेट। अब मान लीजिए कि हमको 11 तारीख को एब्सेंट रहना है, तो ये हमारा डेट वही रह जाएगा, चाहे डेट हम चेंज भी कर सकते हैं किस डेट को हमको एब्सेंट रहना है। और फिर ये अगले दिन हम एप्लीकेशन देंगे। बाकी सब तो वही रहेगा और कहीं चेंजिंग करने की ज़रूरत नहीं है। इससे हमारा एक दूसरा एप्लीकेशन तैयार हो गया। बस चेंजिंग क्या करना पड़ेगा, एक यहाँ और एक यहाँ, और कहीं चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब बाकी डेट जो होता है वो अपने अनुसार हम चेंज कर लेंगे कि कहाँ पर क्या डेट देना है, वो हम अपने अनुसार चेंज कर लेंगे। ये फॉर्मेट है। ये क्या बता आपको, 1 नंबर पहले हो गया, 2 नंबर ये हो गया। इस तरह से आपको बहुत सारे एप्लीकेशन लिख पाएंगे। ये तो हो गया। अब बताइए कि अगर मान लीजिए कि हमको फीवर है या ठंड है, सर्दी खांसी बुखार है, तो यहाँ पर हम सब्जेक्ट में चेंजिंग करना पड़ेगा। सब्जेक्ट में क्या चेंज करना पड़ेगा देख लीजिए। रिगार्डिंग टू एन अर्जेंट वर्क है, इसको हम यहाँ से इरेज कर दे रहे हैं और यहाँ पर लिख रहे हैं बी। अब आपको फीवर है तो फीवर लिख दीजिए, या फीवर की जगह पर आप कोल्ड भी डाल सकते हैं, या कफ, सर्दी खांसी बुखार जो भी हो, आप इसमें से कोई भी एक यहाँ डाल सकते हैं। ठीक। बाकी अब आपका तो अर्जेंट वर्क है नहीं, यहाँ से अब चेंज करना पड़ेगा। तो ये हम फिर यहाँ पर चाहें तो यहाँ से चेंज करेंगे कि आई एम सफरिंग फ्रॉम, फीवर है तो फीवर, कोल्ड है तो कोल्ड, कफ है तो कफ। जो भी डालना है, आई एम सफरिंग फ्रॉम फीवर, फीवर डाल दीजिए। सो आई कैन नॉट अटेंड योर क्लास ऑन ये डेट। बाकी सब तो वही रहेगा, कोई चेंजिंग। देखिए ये कितना हो गया आपका 1 2 3 ये 3 ये हो गया। जैसे भी आप चाहें यहाँ पर सिर्फ चेंज करना पड़ेगा आपको, कोल्ड कफ जो भी डालना होगा डाल सकते हैं। ये हो गया आपका
अब मान लीजिए कि ये एप्लीकेशन आप दीजिएगा, चूँकि एम है, प्रेजेंट है, कैन है, ये भी प्रेजेंट है, तो ये पहले देने वाला एप्लीकेशन हो गया। अगर आप चाहते हैं कि हमको घर पर गए और घर पे ही तबीयत खराब हो गया तो अब एप्लीकेशन दे रहे तो स्कूल में जाइएगा नहीं, उसके लिए आप एप्लीकेशन को बाद में दीजिएगा। तो इसके लिए आप यहाँ पर वाज लगाइएगा, वाज। बाकी सब तो यही रहेगा, जैसे यहाँ पर ये 3 4 5। अब देखिए वाज लग गया, तो यहाँ पर आप कूड लगा देंगे, COULD, कूड। ये अब इस तरह का फिर आपको मिल जाएगा 6 7 8, इस तरह का इतने सारे एप्लीकेशन आपका फटफट तैयार हो गया। कोई दिक्कत हुआ? थोड़ा सा चेंज करना है, बस वही समझना है। अब बात ये आती है कि हमको एप्लीकेशन 1 दिन का लिखना है या अधिक दिन का लिखना है, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा उसमें भी चेंज करना पड़ता है। मान लीजिए हमको ये सारे एप्लीकेशन जो है ये सारे 8 हुए, 8 का हम 16 बना सकते हैं। या अगर हमको 2 दिन का लेना है, 3 दिन का एप्लीकेशन लिखना है, तो थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। वो चेंज कहाँ करना पड़ेगा? यहाँ ऑन देख रहे हैं, वन ऑन है, ऑन लिखा हुआ है। अब ज़्यादा दिन की छुट्टी के लिए यहाँ पर ऑन की जगह पर कर देते हैं हम फ्रॉम लिख देते हैं। और 11 to अब कितने दिन की छुट्टी चाहिए हमको? 4 दिन 5 दिन जैसे भी। तो मान लीजिए कि हमको 11 तारीख से छुट्टी लेना है, 11 से ही हम छुट्टी ले रहे हैं, 11, तो कितना दिन हो गया? मान लीजिए 5 दिन की छुट्टी चाहिए हमको, यानी कि 15 तारीख को आ जाएगा। तो यहाँ 2 लगाकर 15/8/2022 क्या? अब यहाँ चेंज करना पड़ेगा। क्या चेंज करना पड़ेगा? कि हमको 5 दिन की छुट्टी लेते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर 5 लिखना पड़ेगा, यहाँ डेज लगा देंगे। ओके, 5 डेज। बाकी और देखिए कहीं चेंजिंग हुआ नहीं। एक ये एप्लीकेशन अगर हमको बाद में देना है तो यहाँ चेंजिंग किए, वाज कूल लगा दिए, यहाँ पर ऑन की जगह पर फ्रॉम हो गया। कोई दिक्कत? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, सब अच्छे से ही हो गया। आप 8 का 16 बना सकते हैं। तो आपका समय कितना लगा और आप बहुत सारे एप्लीकेशन सीख गए इतने देर में। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और कोई भी दिक्कत होगा तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक यू। अब इसका हिंदी भी चाहिए तो हम अगले वीडियो में बनाएंगे, ठीक है।